हेलो दोस्तों, नमस्कार। क्या आपका भी गले में परेशानी है, गला खराब है या फिर पानी पीते समय गला दर्द होता है या फिर गले में इन्फेक्शन है और कुछ खाने पीने में गला एकदम दर्द होता है, बैक्टीरिया जमा हुआ है या फिर कफ की वजह से गले में कुछ अटका अटका जैसा लगता है और कुछ निगलने पे दर्द होता है या फिर आवाज़ बरोबर नहीं निकल पाती है या किसी भजन या कुछ ज़्यादा बोलने में, भाषण देने में या कुछ फिर ज़्यादा आवाज़ निकालने में आपका गला बैठ गया हो, उसको ठीक करने के लिए मैं एक ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा आपके लिए लेकर आया हूँ जो बहुत ही कारगर है। आप 2 दिन के प्रयोग से ही आपका गला एकदम साफ हो जाएगा। आपके गले की जो परेशानियां हैं वो ठीक हो जाएगी। आपके गले में जो दर्द है वो भी ठीक हो जाएगा। आपके गले में या फिर टॉन्सिल जैसी समस्या उत्पन्न हो गई है वो भी ठीक हो जाएगी। तो आपको दोस्तों करना क्या है, आपको 2 गिलास पानी लेना है, उसमें 5 काली मिर्च डालना है, 5 तुलसी के पत्ते डालना है। उसको अच्छे से उबाले, जब पानी आधा रह जाए तब उसको छान ले। छान करके आप उसमें 1 चम्मच शहद मिलाना है। मिला करके आप उसे चाय की तरह पिए दिन में 3 बार। एक ही बार के प्रयोग से आपको बहुत ही अच्छा आराम मिलेगा और इसको 2-3 दिन तक आप कंटिन्यू रखें। आपकी जो गले की जो समस्या है वो बहुत ही अच्छी तरह से ठीक हो जाएगी। आपकी जो गले में खराश है, गले में कफ जमा रहता है या फिर गले में जो बैक्टीरिया है, इन्फेक्शन है, लाल लाल जैसी जगह हो गई हो, वो भी इससे ठीक हो जाएगी। ये बहुत ही ज़बरदस्त प्रयोग है, आप इसे करके लाभ उठा सकते हैं। और गले में आवाज़ बरोबर नहीं निकलती है, गला बैठ गया हो, ऐसी स्थिति में भी इस नुस्खे का प्रयोग किया जाता है। ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है, आप इसे करके लाभ उठा सकते हैं। 2-3 दिन तक आप इसका प्रयोग करेंगे तो आपकी जो समस्या है गले की वो एकदम क्लियर हो जाएगी, एकदम साफ आवाज़ आने लगेगी और इन्फेक्शन भी ठीक होगा और जो दर्द है वो भी ठीक होएगा। और आप खाना खाते समय दर्द होता है, खाने की इच्छा नहीं होती है, चुभन जैसा रहता है, गला एकदम पानी पीने पर भी दर्द होता है, तो आप इस नुस्खे का प्रयोग कर सकते हैं और बहुत ही कारगर नुस्खा है। आप 1 दिन के प्रयोग से ही आपको बहुत ही अच्छा आराम मिलेगा। इसे कंटिन्यू 2-3 दिन तक आप इसका प्रयोग करें। दिन में 3 बार आप इसका यूज ज़रूर करें। 4-5 काली मिर्च, 5 काली मिर्च ले लें और तुलसी के पत्ते उसको कूट के और पानी में डालना है और उसको अच्छे से पकाए। जब पानी आधा रह जाए फिर उसमें 1 चम्मच शहद मिलाना है। मिला करके आप सिप सिप चाय जैसे पीते रहे, दिन में 3 बार पीना है। ये गले की जो समस्या है वो पूर्ण रूप से ठीक हो जाएगी और आपकी जो आवाज़ बैठी हुई है वो भी ठीक होएगी, दर्द है वो भी ठीक होएगा, इन्फेक्शन है गले में, बैक्टीरिया कीटाणु जो भी है, कफ जमा रहता है वो भी इससे ठीक हो जाएगा। और दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रयोग है, आप इसे करके ज़रूर देखें और आपकी जो समस्या है वो इस छोटे से प्रयोग से इतना चमत्कारी फ़ायदा आपको देखने को मिलेगा।
आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इसे करके लाभ उठा सकते हैं। और दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। थैंक यू, धन्यवाद।